सैलाब मुतासरीन की दाद रसी के लिए वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज मुल्तान पहुँच गईं। कासिम बेला रिलीफ कैंप का दौरा। सैलाब मुतासरा बच्चों और ख़वातीन में घुल मिल गईं। बच्चों में चॉकलेट, बिस्किट, वर्दी पैक तकसीम किए। मरीम नवाज ने बच्चों को खुद अपने हाथों से जूते पहनाए। वज़ीर आला ने ख़वातीन को घरों की बहाली के लिए इक़दाम का यकीन दिलाया। दूसरी जानिब भारत से दूसरा बड़ा सैलाबी रैला दरियाए चनाब में दाखिल। हेड मराला पर इंतहाई ऊँचे दर्जे का सैलाब। भारतीय हाई कमीशन ने दरियाए सतलुज में भी सैलाब के हवाले से पाकिस्तान को मुतला कर दिया। सैलाब की मुल्तान में तबाहकारियां जारी। हेड सदनाई को बचाने के लिए माई सफूरा बंद तोड़ दिया गया। मुल्तान में सैलाब के बायस मौजा नवाबपुर की दर्जनों बस्तियां ज़ेरे आब आ गईं।